तो आज के वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं गेमिंग कीबोर्ड। चलो शुरू करते हैं। और हमने मंगाया है अमेजोन से और ये RGB कीबोर्ड है। चलो अनबॉक्स करते हैं। ये देखो गाइस, इधर से अनबॉक्स होता है और ये RGB भी है। ये देखो कुछ ऐसी रैपिंग है। ये देखो दोस्तों, बॉक्स को बाजू में कर देते हैं हम लोग और इसकी वायर निकाल लेते हैं। ये देखो गाइस, अभी हम इसकी थैली निकाल लेते हैं। ये देखो गाइस, कुछ ऐसा कीबोर्ड है और इसकी बॉडी मेटालिक बॉडी है। मेटालिक बॉडी है। और गाइस हम इसमें RGB चला के दिखाते हैं। चलो गाइस, मिलकर इसको खोल लेते हैं। ये देखो गाइस, कितनी बड़ी वायर है। ये देखो गाइस, RGB लग चुकी है और इसमें 3 लाइट है। ये और है, ये भी है और ये भी है और इससे ये होता है। देखो, और देखो गाइस, कितना मस्त लग रहा है ना। आज के लिए इतना ही। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।